बेटा। और वैसे तो मैं गढ़वाल में रहती हूँ, लेकिन आजकल मैं विंटर वैकेशन में देहरादून आई हूँ। और आज मैं हूँ अपनी सिस्टर के यहाँ पर। आज हम कर रहे हैं कार वॉश। और ये है इनलाशा का कार वॉशर। इससे प्रेशर आता है और कार साफ़ हो जाती है। तो बहुत ही अच्छा है। 2000 वाट का है ये और इनलाशा कंपनी का है। इसका जो टैग प्राइस है वो है 21,999, लेकिन डिस्काउंट पे ये 13,000 कुछ का मिल गया था। तो अच्छा है। अब घर पर जिसके पास कार है, बाइक्स हैं, वो खुद भी साफ़ कर सकते हैं अपने आप। अच्छा यूज़ हो रहा है इसका। तो देखते हैं हम कैसे इसका यूज करते हैं। ये है इनलाशा का पावर शॉट 2000 प्रेशर वॉशर। इसमें ही इतनी सारी चीज़ें दी हुई है, देखिए। कॉल्ड स्टोरेज है, एक्सटेंशन रॉड है, गन टाइप का होता है, हाई प्रेशर पाइप है, क्लीनिंग पिन, और इसमें शैम्पू वगैरह डाल के वॉश करते हैं। वाटर पाइप है, हॉस पाइप है, ऑन ऑफ स्विच है, बिग व्हील्स हैं इसके। आप आराम से इसको कैरी भी कर सकते हैं मूवमेंट के लिए, इजी मूवमेंट के लिए। इजी कैरी हैंडल है, इस टाइप का है। अच्छा रिव्यू है इसका। आपको मैं बता देती हूँ। ये इस टाइप का है। इस पे व्हील्स भी लगे हुए हैं, कैरी करने के लिए इधर उधर आपको उठा के नहीं जाना पड़ेगा। आराम से इसको ले जा सकते हैं। देखिए, इसका पाइप है। ये पाइप है और इसको जॉइन कर दिया है। और इसको टैंकी से हमने ज्वाइन कर लिया है सीधे। और इससे हो रही है मेरी कार वॉश। बहुत गंदी हो गई थी बच्चों के साथ कार। तो घर पर कार वॉश करने के लिए बहुत ही अच्छा है ये। कार वॉश करने का भी एक झंझट होता है कि मार्केट में ले जाओ, खड़े रहो, नहीं तो छोड़ दो, फिर लेने जाओ कार को। तो इसके लिए सबसे सही है कि अगर आपके पास घर पर ही है प्रेशर वॉशर, तो हम आराम से इसको साफ़ कर सकते हैं। मेरी चमोली की कार है UK 11। ये कार मैंने 2017 में ली थी। देखिए कैसे होता है। रिजल्ट बहुत अच्छा है इसका। कार बहुत गंदी भी है। ये मेरी सिस्टर का घर है। ये पड़ता है जोगीवाला में। जोगीवाला से अंदर जाके बद्रीपुर पे। गन पे अब हमने शैम्पू का डब्बा लगा दिया और अब बिल्कुल पूरी गाड़ी मेरी शैम्पू से धुल रही है। तो सुंदर लग रही है सब गाड़ी।
मशीन आगे लाऊंगा। ये हो गई मेरी गाड़ी नीट एंड क्लीन, बाहर से भी और अंदर से भी। इन लाशा का जो वॉशर है बाहर से तो सही है, मतलब अच्छा है, लेकिन एक कमी है, इतना महंगा होने के बावजूद उसमें वैक्यूम क्लीनर नहीं दिया हुआ। अंदर गाड़ी साफ़ करने के लिए आपको खुद से मेहनत करनी पड़ेगी, जो कि मैंने की और मैं बहुत थक गई हूँ अब। तो मैं कंपनी से भी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि वो इतना महंगा प्रोडक्ट होने के बाद उसमें वैक्यूम ज़रूर दे गाड़ी साफ़ करने के लिए।